अरे अरे बच्चों देखो इंडियन ट्रैक्टर इतना सारा गाड़ियाँ क्यों टूटी हुई है। ओहो वेरी नाइस। देखो बच्चों इतना सारा गाड़ियाँ क्यों टूट गई है। ओहो चलो बच्चों इंडियन ट्रैक्टर को बना देते हैं। चलो इंडियन ट्रैक्टर तो बहुत टूट गया है। चलो बच्चों इंडियन ट्रैक्टर को बना देते हैं। चलो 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 बच्चों इंडियन ट्रैक्टर को तो बना देंगे। पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बच्चों, बेल आइकन जरूर दबाइए। ओहो इंडियन ट्रैक्टर तो बन रहा है। देखो इंडियन ट्रैक्टर तो बन गया। ओहो नहीं बन गया, ये तो एकदम खराब बन रहा है। कौन तोड़ा है? हमको तो लग रहा है हल्क तोड़ दिया है। बेबी इंडियन ट्रैक्टर को कौन तोड़ा है इतना सारा गाड़िया को? भैया देखो ना हल्क आया था, हल्क ने तोड़ दिया है। चलो किसान बेबी तुम लोग रो मत, हम तुम्हारा खिलौना बना देंगे। तुम बेबी रो हो। ये तो ताली में किसी का चक्का है। चलो देखेंगे किसका चक्का है सब। देखते हैं बच्चों ये सब किसका चक्का है। देखो इंडियन ट्रैक्टर तो बन रहा है। ओहो नाइस। अभी इसका चक्का ढूंढते इसमें, इसका चक्का कहाँ है। ओहो इसका अगला चक्का तो मिल गया बच्चों। चलो अगला चक्का लगा देते हैं। वाह वेरी नाइस बच्चों। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओहो अगला चक्का तो लगा दिए, वेरी नाइस। ओहो देखो बच्चों नाइस। देखो अगला चक्का तो बहुत मजबूत है, नहीं लग रहा है क्या लग गया, फिर भी हम लगा देंगे। अगला चक्का को लग रहा है नहीं लगेगा अगला चक्का। ओहो देखो लग गया बच्चों, अगला चक्का तो लग गया। और देखते हैं इसका पिछला चक्का कहाँ है। ओहो पिछला चक्का तो यहाँ पर है। चलो पिछला चक्का लगा देते हैं बच्चों। ओहो वेरी नाइस। चलो पिछला चक्का लगा देते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं। ओहो अगर पिछला चक्का तो लग गया। चलो इसको साइड में रख देते हैं यहाँ पर। ओहो ये क्या चीज़ बिक रहा है? जेसीबी। ओहो जेसीबी का भी जुनून सुर खत्म हो गया है। चलो देखो जेसीबी का सुनून सुर बना देते हैं, अगला पहले बना देते हैं। ओहो वो सूर तो नहीं बन रहा है, लग रहा है लग जाएगा। लग गया देखो बच्चों, अगला सूर तो लग गया। देखो वाह वेरी नाइस। देखो लग गया। ओहो देखो अगला सूर तो लग गया। ओहो पिछला का इसका सूर कहाँ पर गया? ओहो मिल गया, यहाँ पर पिछल का सूर है। ओहो चलो पिछल का सूर लगा देते हैं इसका। ओहो ये लग गया। देखो कितना बेरी बच्चों, देखो कितना प्यार जैसे भी है। वाह बच्चों चलो इसको साइड लग देते हैं। ओहो साइकिल, उस साइकिल में क्या बिक रहा है? ओहो साइकिल की अगला चक्का नहीं है, अगला चक्का लगा देते हैं बच्चों। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए बच्चों। प्लीज़ आप लोग लाइक कीजिए, तब तक हम गाड़ियाँ बना रहे हैं बच्चों। प्लीज़ आप जरूर लाइक कीजिए। देखो ओहो देखो लग गया बच्चों, देखो चक्का तो लग गया। देखो कितना प्यारी साइकिल है। वो अभी नहीं इसका पौधे वाला चक्का नहीं बाकी है, पौधे वाला चक्का चलो लगा देते हैं बच्चों। चलो पौधे वाला चक्का लगा देते हैं, तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए। ओहो वेरी नाइस। देखो अगला चक्का तो लगा दिए, पिछले वाला पौधे वाला देखो ओहो दुम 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 चलने लगी। ओहो ये क्या चीज़ है? रेसिंग कार। रेसिंग कार की अगला बादल तो उखड़ गया। चलो रेसिंग कार बना देते हैं बच्चों, तब तक वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओहो देखो लग गया रेसिंग कार का चक्कर बादल। देखो कितनी प्यारी रेसिंग कार है। ओहो हेलीकॉप्टर की पंखी भी टूट गई है। चलो पर हेलीकॉप्टर का पंखी लगा देते हैं। ओहो देखो हेलीकॉप्टर का पंखी भी लगा देंगे। देखो हेलीकॉप्टर का पंखी लग गई, देखो कितनी प्यारी है। देखो पंखी नाच रही है। ओहो ओहो देखो जेसीबी तो बहुत सही से है। देखो जेसीबी दो दो को जेसीबी बनाए। देखो ओहो देखो ये क्या चीज़ है? इतना सारा खिलौना बना दिए बेबी का। देखो इतना सारा टूटा था खिलौना, देखो बच्चों बना दिए। चलो बच्चों लाइक करो, बेल आइकन दबाइए बच्चों।